कितना खूबसूरत होता है किसी को याद करना, किसी की यादों में आहें भरना। तो अर्ज किया है, चिरागों को बुझाकर आज चांद को आबाद करते हैं, जो नहीं हुए कभी हमारे फिर से उनको याद करते हैं। कैसे तसव्वुर है ये सारे, तसव्वुर का मतलब होता है फैंटेसीज, कि कैसे तसव्वुर है ये सारे जो हमें बर्बाद करते हैं। हाँ मोहब्बत करते हैं उनसे, पर जाने के बाद करते हैं। चिरागों को बुझाकर आज चांद को आबाद करते हैं।